फ्रेंड अगर बनाने जा रही हूँ अदरक का। हेलो फ्रेंड, ये देखिए मैं अदरक को आज क्या पेस्ट बनाने जा रही हूँ। पेस्ट नहीं, वो खाने वाली, इसको लड्डू बोलते हैं, लड्डू छोटा छोटा बना के दिखाते। इस पे चढ़ा दिए अदरक को और ये पक जाने के बाद इसको धो के और छील लेंगे। इस सर्दी में एक नंबर काम करते हैं, खांसी में एकदम इलाज है ये। तो हो गया है, इसको पका लिए हैं, अब इसको छील लेते हैं पानी से धो के। छील लिया है, अब इसको पीसने के लिए मिक्सर में रख देते हैं। फाइनली हमने पेस्ट को तैयार करके रखा है और अब इसमें डालना है। घी डाल देती हूँ वही से नेगा पड़ी सोलर लाइट जे वो पोल वाला अभी जे काम कराए वाला हां एगो सिंगल कितने में दे है एगो के नहीं रात हम जब भी लगाता है और लगा देता कहां पर कितने टाका पे की और मोटरसाइकिल जाता वो होने की। देखिए फ्राई हो रही है, कितनी मस्त है ना। इतना चीनी डाल देते हैं। ये बन के रेडी हो गया, अब इस गैस बंद कर देते हैं। अब इसको छिपा में निकाल लिए, इसको लड्डू बनाएंगे थोड़े ठंडे होने के बाद। छोटा छोटा लड्डू बनाएंगे और फिर जब भी सर्दी होगा, कभी खांसी होगा तो खाएंगे तो ठीक हो जाएगा। फाइनली हमारा लड्डू बनके तैयार हो गया है। जब भी सर्दी होगा, खांसी होगा तो इसको खा लेंगे तो ठीक हो जाएगा। ये देखिए कितना अच्छा बना है लड्डू। थोड़ा गीला टाइप में हो तो पसर जा रहा है, लेकिन ठीक हो जाएगा, वो गर्म है ना इसलिए। ठीक है।